सिम्बू, शिम्बू, ये छला बिस्किट तुम्हारा है क्या जो तुम ले लिया? अरे वाह, इसको देखिए पकड़ के बैठी है, खुद चीर फाड़ करेगा, खुद खाएगा ये। है सिम्बू, खुद फाड़ रहे हो? फाड़ लो, खुद से चीरू फाड़ करके खा लो, हमको करना नहीं पड़ेगा। खुद से सिम्बू चीरू फाड़ करेगा, खुद से खाएगा। सिम्बू हाई फाई कर दो, हाई फाई, या हाई फाई। बेटू को ये बिस्किट पसंद है, बिस्किट पसंद है, मजा आएगा सिम्बू को। ये बेटू बिस्किट लेके बैठी है।